beginning with the name of Allah, who is the most gracious and most merciful. So let's start the video. Hello friends, thanks for watching this video, and if you are new, please subscribe my channel and press the notification bell for new update or new notification. So let's begin the video. तो फ्रेंड्स, ये वीडियो मैं इस वजह से बना रहा हूँ कि ये GX का मॉडल है, GX6605। इसमें अभी सिग्नल का फॉल्ट आ रहा है, तो दोनों क्वालिटी इसमें शो नहीं हो रही। तो उसकी मैंने स्ट्रेस किया है फॉल्ट इसका, तो मैंने जो सिग्नल IC थी 5815 उसमें मसला है। तो चलिए इसको पतली एक्सचेंज करके प्रॉब्लम उसका सोल्व करते हैं। तो शुक्रिया, बने रहिए वीडियो के साथ और एंजॉय कीजिए। सो फ्रेंड्स, मैंने ये IC अभी 5815 मैंने निकाली है और न्यू एक्सचेंज। सो फ्रेंड्स, लेट्स चेंज IC। दोस्तों, मैंने IC 5815 जो लगाई थी वो चेंज कर दी है अभी। अब इसका मैं आपको डेमो दिखाता हूँ और चैनल वगैरह जला के शो करवाता हूँ। शुक्रिया। सो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो उम्मीद है तो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो फिर लाइक, कमेंट और शेयर कर दीजिएगा, और साथ ही साथ फॉलो भी कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दें।